हे गाइस, तो मैं काफी सारी YouTube वीडियो से गो थ्रू कर रहा था और वहां मैंने देखा कि कई सारी पॉपुलर वीडियोस में कई सारे पॉपुलर साउंड इफेक्ट्स हैं जिसे बहुत ज्यादा यूट्यूबर्स यूज करते हैं। साउंड इफेक्ट्स जैसे कि ये। Oh shit! Oh shit! तो मैंने सोचा क्यों ना हम भी यूज करें। लाइक जस्ट इमेजिन रियल लाइफ सिचुएशन में ऐसे साउंड इफेक्ट्स पीछे से चल रहे हैं, कितना मजा आएगा। तो मैंने कलेक्ट कर लिए हैं बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स, लगा के देखते उन्हें थोड़े थोड़े इंस्टेंसेस पे। लेट्स टेक अ लुक। मजा आ रहा है ना वैसे इधर उधर जाने में। मुझे मजा आ रहा है, पहली बार ट्राई करा है, दोबारा ट्राई करेंगे तो। टाइटल ड्रॉप नहीं हो रहा। Oh shit! Oh shit! सिर्फ स्विच ऑफ था। मोहित, देखो ना रिया कितनी सुंदर लग रही है। साक्षी, तुम उससे भी ज्यादा सुंदर हो। ओ माय गॉड, ईशा की नई ड्रेस कितनी अच्छी है। बेबी, तुम पे वो ड्रेस और अच्छी लगेगी। रश्मि कितनी मोटी लग रही है इस फोटो में। शोना, तुम उससे भी ज्यादा मोटी हो। सीरियसली डूड, अब सपोर्ट करने के लिए टीम ही कौन सी बची है? सारी तो बढ़िया बढ़िया बाहर हो गई हैं। ब्राजील इनफैक्ट एक्चुअली इन सब चीजों की वजह से और इंटरेस्टिंग हो गया इस बार का। गाइस, कुछ और बात करें क्योंकि आई एम एक्चुअली नॉट इंटरेस्टेड इन फुटबॉल मच, तो मेरे को फीफा वीफा के बारे में इतना पता नहीं है। Oh shit! Oh shit! Oh shit! एक मिनट, ये पबजी है क्या? सॉरी मम्मी, कूलर में पानी भरना भूल गया, वो फ्रेंड का फोन आ गया था। हाँ जी, भूल जाओ, सब भूल जाओ, कल का हमें भी भूल जाओ, घर का काम करना भूल जाओ, कुछ आता दिमाग में रहता तो है नहीं तुम्हारे। ये तबलीगी आवाज कहाँ से आ रही है? टॉपिक चेंज मत कर मनू। Well, that was actually interesting. तो चलो अब बाय बाय कहते हैं, उसके लिए कुछ म्यूजिक सोचा है लाइक दिस। या फिर या मोस्ट इम्पोर्टेंटली I'll stick to my own. तो thank you guys for watching the video. पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करो। और एंड कीप वॉचिंग उत्कर्ष कौशिक चैनल। डिफरेंट अवतार्स पसंद आए थे ना, अवतार्स। I seriously need friends.